रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं माजिद शबीर और आपसे मुखातिब हूं चकवाल गोट फार्म से। आज के प्रोग्राम में हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे कि क्या बग़ैर चराई के बकरियां पाली जा सकती हैं। सेकंड, शहरों में रहने वाले लोग कमर्शियल लेवल पे गोट फार्मिंग कर सकते हैं या नहीं। थर्ड, वो लोग कैसे गोट फार्मिंग करें जिनकी अपनी ज़रई ज़मीन नहीं है। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि आपको बेहतर तरीके से समझा सकूँ। प्रोग्राम को मुकम्मल देखिएगा और डिस्कशन के साथ साथ मैं आपको अपने फार्म की वीडियो भी दिखाता रहूँगा। सबसे पहले इस पे आते हैं कि चराई के बगैर बकरियां पाली जा सकती हैं कि नहीं। तो प्लीज़ आप ध्यान से सुन लें कि 100% पाली जा सकती हैं बगैर चराई के, अगर आप उनको ज़रूरत के मुताबिक खुराक प्रोवाइड कर सकते हैं तो। अक्सर लोगों से आपने सुन रखा है कि बगैर चराई के बकरी नहीं पाली जा सकती, जो कि बिल्कुल गलत है। और उसकी टेक्निकल वजह रियलिटी ये है कि वो उनको मुतवाज़न खुराक फार्म या घर में रख के प्रोवाइड नहीं कर सकते, जिसकी वजह से बकरियां कमज़ोर हो जाती हैं और वो समझते हैं कि शायद बकरी बाहर चराई ना होने की वजह से कमज़ोर हो गई है। मैं आपको एग्जाम्पल से साबित करने की कोशिश करता हूँ। आप अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं, जिन लोगों ने घर में शौक़ के तौर पर एक बकरी या कुर्बानी के लिए छत पर एक बकरा रखा हुआ है बग़ैर चराई के, जस्ट वो लोग घर पर खुराक देते हैं, आप देखेंगे कि वो बड़ा ही हेल्दी होगा इवन उन बकरियों से जो चराई के लिए बाहर जाती हैं। क्योंकि सिर्फ एक बकरी या बकरा होने की वजह से खुराक का इंतज़ाम करना कोई मुश्किल नहीं होता, और बच्चे बड़े घर के सब जो मिलता है शौक़ से उसे खिलाते रहते हैं, इवन घर की बची कुची सब्ज़ी, फ्रूट, रोटी वगैरह, जिसकी वजह से वो तंदुरुस्त और हेल्दी रहता है। अच्छा, अब इसकी दूसरी साइड देख लें। अगर जिस बंदे ने घर में 10 बकरियां या 10 बकरे रखे हुए हैं बग़ैर चराई के, वो आपको कमज़ोर मिलेंगे, क्योंकि 10 बकरियों की खुराक घर पर अरेंज करना मुश्किल और कॉस्टली होता है, और ना ही घर की बची कुची चीज़ें इतने जानवरों की खुराक पूरी कर सकती हैं, जिसकी वजह से वो दिन ब दिन कमज़ोर हो जाते हैं और उनकी ग्रोथ भी रुक जाती है। अब दूसरी मिसाल मैं आपको यूएई की देता हूँ, क्योंकि मैंने ख़ुद यूएई के फार्म विज़िट की हैं, जो आप मेरी दूसरी वीडियो दुबई फार्म विज़िट्स में देख सकते हैं। इधर तो चराई का सवाल ही पैदा नहीं होता, डेजर्ट है, हर तरफ रेत ही रेत है, बट माशाल्लाह इनकी बकरियां बड़ी हेल्दी और सेहतमंद हैं, वो भी बग़ैर किसी चराई के। अब मैं आपको समझाता हूँ कि चराई करवाने की असल वजह और फ़ायदा क्या है। बकरी को गरीब की गाय कहा जाता है। गांव देहातों में लोग अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए अजड़ की शक्ल में बकरियां पालते हैं। रूटीन में वो सुबह बकरियों को जंगल में चराई के लिए ले जाते हैं और शाम को चरा के वापस ले आते हैं, और माशाल्लाह शाम में बकरियां पेट भर के लौटती हैं और इसमें 1 रुपया भी खर्च नहीं होता, और 150 बकरियां फ्री में पलती हैं। ये ही चराई की असल वजह और फ़ायदा है कि फ्री में आपके जानवर पलते हैं, क्योंकि अक्सर लोगों के कमर्शियल लेवल पर इतने वसाइल नहीं होते कि वो फार्म पर रख के बकरियां पाल सकें। तो आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि चराई करा के बकरियों को फ्री में पाला जा सकता है, बट ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि चराई के बगैर बकरियां नहीं पल सकती। इस तरह की आपको बहुत सारी मिसालें पाकिस्तान की मिलेंगी और पाकिस्तान से बाहर दूसरे मुल्कों की भी, जहां बकरे बकरियों को फार्म पे रख के पाला जाता है बग़ैर चराई के। आप अपने पड़ोसी मुल्क इंडिया को ही ले लें, वहाँ बड़े पैमाने पर गोश्त के पर्पज़ के लिए और कुर्बानी के लिए बकरों को तैयार किया जाता है बग़ैर किसी चराई के, सिर्फ फार्म के ऊपर रख के। अच्छा, दूसरा सवाल जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि गोट फार्मिंग करना चाहते हैं बट अपनी ज़मीन ज़रई रकबा नहीं है, और ज़मीन इतनी महंगी है कि ख़रीदना पॉसिबल नहीं है, जिसकी वजह से हम गोट फार्मिंग नहीं स्टार्ट कर पा रहे। तो मेरे नज़दीक ये कोई रुकावट या मसला नहीं है गोट फार्मिंग ना करने का। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप स्टार्ट में ज़मीन ख़रीदने पर इतना पैसा इन्वेस्ट ना करें। अगर आपके पास इतना पैसा है तो भी ना करें, ज़रूरत भी नहीं है कि ज़मीन ख़रीदें तो ही गोट फार्म स्टार्ट होगा। आप ठेके पर, रेंट पर ज़मीन लें, बआसानी आपको मिल जाएगी। आपके इर्द गिर्द के इलाके में अगर दूर भी मिलती है तो भी कोई हर्ज नहीं। जो सीरियस हैं और काम करना चाहते हैं उसे नज़दीक या दूर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप नौकरी के लिए भी तो घर से बाहर जाते हैं, दूसरे शहरों में जाते हैं, दूसरे मुल्कों में, तो अपने काम के लिए घर से दूर क्यों नहीं जा सकते। ठेके पर ज़मीन 25-30 हज़ार पर एकड़ पर ईयर मिल जाती है बड़ी आसानी से। थोड़ा कम या ज़्यादा रेट हो सकता है डिपेंडिंग ऑन एरिया, मुख्तलिफ एरिया में मुख्तलिफ रेट्स होते हैं, बट आप सर्च करेंगे तो इंशाल्लाह आपको ज़मीन मिल जाएगी।
کیونکہ زمیندار نوکریوں کے مزے لے رہے ہیں اور کافی زمینیں فارغ پڑی ہیں۔ اچھا، اگر یہاں آپ تھوڑی سی محنت کر لیں گے فارم ڈھونڈنے میں تو آپ کو پولٹری فارم بھی خالی مل جائیں گے۔ اس سے آپ کی شیڈ کنسٹرکشن کی ایڈیشنل کاسٹ بچ جائے گی، کیونکہ جب سے کنٹرول شیڈ آئے ہیں پولٹری کا چھوٹا فارمر آلریڈی یہ کام چھوڑ چکا ہے، اور میں نے نوٹس کیے ہے کافی سارے پولٹری فارم خالی پڑے ہوئے ہیں، وہ بآسانی رینٹ پہ مل جاتے ہیں۔ تو اپنی ضرورت کے مطابق 1 ایکڑ 2 ایکڑ 4 ایکڑ زمین ٹھیکے پر لیں اور اللہ کا نام لے کر شروع کریں۔ میرے استاد محترم کہتے ہیں کہ کسی کام کو شروع کرنے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اسے شروع کر دیا جائے، خود بخود راستے بنتے جائیں گے اور آپ ہاتھ پیر مارنا بھی شروع کر دیں گے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے ساری چیزیں آپ کی سوچ کے مطابق ہو جائیں، ایک اچھا ٹائم آ جائے تو آپ سٹارٹ کریں گے، تو یقین کریں وہ ٹائم کبھی نہیں آنا۔ اچھا، تیسرا سوال جو میرے کراچی کے دوست اکثر پوچھتے ہیں کہ شہر کے اندر رہتے ہوئے کمرشل لیول پہ گوٹ فارمنگ ہو سکتی ہے یا نہیں؟ اچھا، یہاں میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ شوق کے طور پر 1 یا 2 بکریاں چھت پہ پالی جا سکتی ہیں، بٹ کمرشل لیول پہ آپ شہر کے اندر اگر گوٹ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو یہ تھوڑا کاسٹلی ہوگا، کم پروفیٹیبل ہوگا۔ تو اس میں بہتر ہے کہ آپ شہر سے باہر رینٹ پہ ٹھیکے پر جگہ لیں، گوٹ فارمنگ بھی ہو جائے گی اور انٹرٹینمنٹ بھی، کیونکہ شہر کے اندر رہتے ہوئے ہر چیز آپ کو پیسوں کی خریدنی پڑے گی، ایون پانی تک بھی، اور بڑے شہروں میں ماشاءاللہ قیمتیں بھی بڑی بڑی ہیں۔ آپ ایک بات ذہن میں بٹھا لیں کہ پاکستان کے کسی بھی حصے میں، چاہے شہر ہو، دیہات ہو، میدانی علاقے ہوں، پہاڑی علاقے ہوں، گوٹ فارمنگ کامیابی سے کی جا سکتی ہے۔ بس آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ وہاں کے موسم کے حساب سے آپ کو کنسٹرکشن کرنی پڑے گی، شیڈ کنسٹرکشن، اس کے علاوہ کوئی پرابلم نہیں ہے۔ بٹ آپ کو ایک چیز کا دھیان رکھنا ہے، سبز چارے کا ارینجمنٹ آپ کو ضرور کرنا ہے، چاہے وہ آپ خود اگائیں یا جنگل میں چرائی کے لیے لے جائیں۔ اس سے آپ کی فارم کی رننگ کاسٹ کنٹرول میں رہے گی اور اصل میں یہی آپ کا پروفٹ ہے۔ آج کے پروگرام کو کنکلوڈ کرنے سے پہلے میں یہ مینشن کرنا چاہوں گا کہ آپ کی کامیابی یا ناکامی کی وجہ صرف اور صرف ایک ہوتی ہے، وہ ہے آپ کی ہمت۔ باقی ساری چیزیں اس سے جڑی ہوئی ہیں۔ اگر آپ با ہمت ہیں اور وسائل نہیں ہیں تو آپ یقین کریں آپ وسائل کو پیدا کر لیں گے۔ اگر آپ میں ہمت نہیں ہے، خود اعتمادی نہیں ہے، تو آپ سارے وسائل بھی گنوا دیں گے۔ ایسی مثالیں ہزاروں ملتی ہیں، آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑا کے دیکھ لیں۔ آخر میں آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ انفارمیشن زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ملیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔